दोस्तों आज हम सीखेंगे अगर आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, साउंड प्रॉब्लम आ रहा है तो आप इसे कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको 2-3 सेटिंग बताऊंगा जिससे आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। तो सेटिंग को करने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल की सेटिंग में आना है। मोबाइल की सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल डाउन करना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन, तो आपको साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपका मोबाइल का सभी साउंड कंट्रोल यहाँ पर आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साइलेंट एंड DNT और वो नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कॉल्स रिमाइंडर नोटिफिकेशन। या दोस्तों हो सकता है कि यहाँ पर आपको वॉल्यूम का ऑप्शन मिले। तो यहाँ पर आपको सभी साउंड कंट्रोल यहाँ पर आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर आपको यह चेक करना है कि आपका जो साउंड कंट्रोल है वो बंद तो नहीं है। अगर वॉल्यूम बंद होगा तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा, यानी साउंड कंट्रोल जो कि बंद रहता है तो मोबाइल में आवाज़ बिल्कुल ही नहीं आता है। तो यहाँ पर आपको यह चेक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं साउंड कंट्रोल यहाँ पे बंद है। तो आपको इस तरीके से साउंड कंट्रोल को आपको बढ़ा देना है। आप इसे बढ़ा घटा भी सकते हैं। अगर साउंड कंट्रोल बंद होगा तो आवाज़ नहीं आएगा, तो आपको साउंड कंट्रोल को बढ़ा देना है। उसके बाद आपको नीचे में ही एक ऑप्शन मिलेगा अलार्म वॉइस, तो आपको इसे भी बढ़ा देना है। उसके बाद आपको नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा म्यूजिक गेम्स मीडिया, तो आपका नीचे वाला साउंड कंट्रोल भी बंद होगा। तो आपको साउंड कंट्रोल को बढ़ा देना है। इस तरीके से आप साउंड कंट्रोल को बढ़ा दीजिएगा। उसके बाद और भी आपको कुछ सेटिंग करना है। इसके लिए आपको नीचे आना है। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों आपको यह चेक करना है कि आपका जो मोबाइल है वो वाइब्रेट मोड में नहीं है। अगर वाइब्रेट मोड में होगा तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑल्सो वाइब्रेट फॉर कॉल्स, तो आपको इस सेटिंग को बंद कर देना है। सेटिंग को बंद करने के बाद उसके बाद आपको नीचे में ही एक ऑप्शन मिलेगा वाइब्रेट इन साइलेंट मोड। अगर दोस्तों आपका जो मोबाइल है वह साइलेंट मोड में होगा तो आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आएगा, तो आपको इस सेटिंग को भी बंद कर देना है। सेटिंग को बंद करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वाइब्रेट ऑन टैब, तो आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बहुत सारा सेटिंग दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पर आपको मीडियम पे सेट कर देना है। मीडियम पे सेट करने के बाद यहाँ से आपको बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपको ये भी चेक करना है कि आपका जो मोबाइल है वो साइलेंट मोड में तो नहीं है। आपको नोटिफिकेशन पैनल को ओपन करना है। अगर दोस्तों आपका जो मोबाइल है वो साइलेंट मोड में होगा तो आपको इसे बंद कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल को पावर बटन दबा कर लॉन्ग प्रेस करके यहाँ पर आपको अपने मोबाइल को रिबूट या रीस्टार्ट कर लेना है, यानी स्विच ऑफ करके स्विच ऑन कर लेना है। उसके बाद आप देखेंगे आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। अगर इससे भी आपका प्रॉब्लम सोल्व नहीं होता है, आपके मोबाइल में आवाज़ नहीं आता है, तो आपको क्या करना है, आपके आसपास में कोई भी रिपेयरिंग सेंटर होगा तो वहाँ पर अपना फ़ोन ले जाइए और अपना प्रॉब्लम बताइए कि मेरे मोबाइल में आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आपके प्रॉब्लम को सोल्व कर देगा। दोस्तों मैंने आपको जो सेटिंग बताया हूँ, अगर आप उस सेटिंग को करते हैं तो 99% चांस है कि आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। तो इस तरीके से आप साउंड प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हैं, आपके मोबाइल में आवाज़ आने लगेगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।